Hello students, now under the chapter sets, see some formulae which are very useful while solving the practical examples, the practical problems on union and intersection of two sets. Following are some formulae to be used in practical problems. So which are that formulae? See students, number one, if capital A and capital B be finite sets, do different sets, and if A intersection B is equal to 5, दोनों में common कुछ भी नहीं है. Suppose you have a universal set U, there are two sets A and B. This is set A, this is set B. In set A there are some elements, in set B there are some elements, okay, but they are disjoints, they are disjoints, okay. So there is no any element common to these sets. So in that case, number of elements in A union B, A और B में total number of elements कितने हो गए? So number of elements A union B will be equals to number of elements in A, A में के total elements कितने है? Plus number of elements in B, B में के कितने? So this is the first result. But whereas number two, here the elements in A union B are either in A or in B. A union B में जो number of elements आएंगे वो या तो A में होंगे या तो B में होंगे, but not in both. लेकिन वो दोनों में नहीं होंगे. क्यों? क्योंकि A intersection B 5 है यहाँ पर. These are two disjoint sets. Okay. Now see second result. Second result. If capital A and capital B are finite sets and A intersection B जो है that is not equal to 5, 5 नहीं है. Suppose if you have an universal set, there are two sets A and B, okay. अभी disjoint नहीं है, दोनों में common यहाँ पर कुछ तो भी elements है, that is A intersection B is not 5. So in that case, how to find the total number of elements in A union B? So then A number of elements in A union B, then number of elements in A union B equals to number of elements in A plus number of elements in B minus number of elements in A intersection B. Okay, then how to find this proof? Let us see the proof of this theorem. Proof: number of elements in A union B, I am writing here, so you take see here this space, this is B minus A, A में के ये वाले इतने माइनस के तो B माइनस A, और इस साइड का जो होगा ये जो होगा इतने ये होगा A माइनस B, A में से B के माइनस, दिस इज A में से B के माइनस करो तो ये हो गए, सॉरी इधर वाले हो गए, और B में से A के माइनस करो तो ये वाले हो गए. ओके, सो हियर तुम पहले लिखता है ये रेड कलर वाले, इधर वाले रेड कलर वाले जो होगा ये है ये में से ये बी वाले इतने माइनस कर दो तो ये रेड कलर हो जाएंगे. तो नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन
माइनस बी मीन्स दिस इज दिस, ये जो कलर है ये ए इधर वाले हो गए, ये हो गए ए माइनस बी, ए में से ये बी के माइनस कर दो, मीन्स ये इंटरसेक्शन वाले चले गए, ओके। देन प्लस नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ए इंटरसेक्शन बी मिलाता हूँ मैं, ए इंटरसेक्शन बी मीन्स ये वाले बीच में के, ठीक है, और प्लस हो जाएगा उधर ये वाले जो है बी में से ए वाले इधर वाले माइनस कर दो तो ये ग्रीन वाला रहेगा। सो नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन बी माइनस ये हो गया, ओके। सो हियर आई एम राइटिंग नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ए माइनस बी प्लस नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ए इंटरसेक्शन बी प्लस नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन बी माइनस ए। एम एडिंग एंड सब्ट्रैक्टिंग नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ए इंटरसेक्शन बी माइनस नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ए इंटरसेक्शन बी। आई एम एडिंग दिस टर्म एंड सब्ट्रैक्टिंग द सेम टर्म, ओके। नाउ हियर नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ए माइनस बी प्लस नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ए इंटरसेक्शन बी, ये क्या मिलता है देखो, ए माइनस बी मीन्स ये पिंक कलर प्लस ए इंटरसेक्शन उसमें मिलना तो टोटल ए बनेगा, ये बनेगा टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ए, ओके। प्लस नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन बी माइनस ए प्लस नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ए इंटरसेक्शन बी। तो यहाँ पर बी माइनस ए, बी में से ए माइनस, ये ग्रीन वाले और प्लस ए इंटरसेक्शन, तो ये होगा आपका कंप्लीट बी होगा, दिस विल बी कंप्लीट बी नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन बी माइनस नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ए इंटरसेक्शन बी, ओके। तो ये जो होगा आपका, ये होगा आपका नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ए, नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ए प्लस नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन दिस इज बी माइनस नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ए इंटरसेक्शन बी। Therefore, number of elements in A union B equals to number of elements in A plus number of elements in B minus number of elements in A intersection B. When A intersection B is not equals to 5. So this is student second result. Okay. Students, now see the third result. What is third result? Following are some formulae to be used in practical problems. Okay, see students, if A, B, C are finite set, then if they are a finite set, the number of elements in A union B union C. Suppose you have a universal set like this, universal set, and there are three sets like this, in this way, this is A, B, C, there are three sets, okay. Then how to find the total number of elements in A, B and C? So if A, B, C are finite sets, then number of elements in A union B union C equals to, the formula is number of elements in A plus number of elements in B plus number of elements in C minus number of elements in A intersection B, A और B में का intersection minus करना है, minus number of elements in B intersection C माइनस नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ए इंटरसेक्शन सी एंड प्लस ऐड करना है नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ए इंटरसेक्शन बी इंटरसेक्शन सी, तीनों में जो कॉमन है दैट यू हैव टू ऐड हियर। नाउ सी द प्रूफ ऑफ दिस, ओके। सो नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ए यूनियन बी यूनियन सी
I am writing this number of elements in A union. I am writing this B union C as B union C in this way. Now see, this is one set union, this is second set. Let this is D or whatever it may be, B union C. This first and second. Now I am applying here the formula number of elements in A union B equals to number of elements in A plus number of elements in B minus number of elements in A intersection B. Okay, I am using this formula. So here what will happen? So this will be equals to number of elements in A first set plus number of elements in B union C the second. Okay, B union C minus A और इसका इंटरसेक्शन माइनस होगा यूजिंग दिस फॉर्मूला नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ए इंटरसेक्शन बी यूनियन सी ऐसे होगा. सी हियर ए यूनियन बी नंबर ऑफ एलिमेंट्स ए यूनियन बी इक्वल टू नंबर ऑफ एलिमेंट्स दिस फर्स्ट सेट प्लस नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन सेकंड सेट माइनस दोनों का इंटरसेक्शन. वैसे ही नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ए यूनियन बी यूनियन सी आई हैव रिटन नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ए यूनियन दिस यूनियन दिस बी यूनियन सी आई हैव कंसीडर दैट वन सेट. सो इक्वल्स नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन द फर्स्ट सेट प्लस नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन सेकंड सेट माइनस दोनों का इंटरसेक्शन नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ए इंटरसेक्शन और बी यूनियन सी हो जाएगा राइट. सो दिस विल बी इक्वल्स टू अभी ए यूनियन बी है ये ए और ए दोनों का यूनियन है. हियर आई एम राइटिंग नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ए प्लस अगेन ये यूज द सेम फॉर्मूला दिस फॉर्मूला नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन बी प्लस नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन सी राइट माइनस नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन बी इंटरसेक्शन सी माइनस अब यहाँ डिस्ट्रीब्यूट टू इंटरसेक्शन डिस्ट्रीब्यूट्स और यूनियन यहाँ फार्मूला लगाओ तो ये होगा नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ये होगा ए इंटरसेक्शन बी ए इंटरसेक्शन बी यूनियन ए इंटरसेक्शन सी होगा ए इंटरसेक्शन बी यूनियन सी जो है ना. सो इस तरह से होगा वो इक्वल्स टू नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ए प्लस नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन बी प्लस नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन सी माइनस नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन बी इंटरसेक्शन सी माइनस. अभी यहाँ पर भी फॉर्मूला लगा सकते हैं हम. यहाँ फॉर्मूला क्या होगा ये एक सेट है यूनियन ये दूसरा सेट है तो इसको ब्रैकेट में लिखते हम नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ए इंटरसेक्शन बी प्लस नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ए इंटरसेक्शन सी माइनस नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ये दोनों का और सभी का इंटरसेक्शन तो होगा ए इंटरसेक्शन बी इंटरसेक्शन सी होगा राइट. ए इंटरसेक्शन बी भी है और इंटरसेक्शन ए इंटरसेक्शन सी है तो वो तीनों का ए इंटरसेक्शन बी इंटरसेक्शन सी हो जाएगा राइट. सो दैट इज इक्वल्स टू अब ये देखो नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ए ओके और नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ये हो गया ए इंटरसेक्शन ए इसको ये माइनस है ये माइनस ये प्लस होगा इसको सॉल्व करते हैं नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ए
plus number of elements in B plus number of elements in C minus number of elements in B intersection C minus number of elements in A intersection B. This is minus, this will be minus number of elements in A intersection C, and this plus number of elements in A intersection B intersection C हो जाएगा, right? So this will be equals to, see what is the result, number of elements in A, this is A, number of elements in B, this is B, number of elements in C, this C, number of elements in A intersection B. I am writing this term here. So number of elements in A plus number of elements in B plus number of elements in C minus number of elements in A intersection B. I am writing this term. Then B intersection C minus number of elements in B intersection C minus number of elements in A intersection C. This is ये हो गया, and this plus number of elements in A intersection B intersection C. So therefore, students, number of elements in A union B union C equals to number of elements in A plus number of elements in B plus number of elements in C. फिर दोनों का A B का intersection minus करना है. Number of elements in A intersection B minus number of elements in B intersection C minus number of elements in A intersection C and plus number of elements in A intersection B intersection C. So student, this is the result. Okay, now see once more. See, we have to find number of elements in A union B union C. So I have written this number of elements in A union, this I have taken one set, B union C. Okay, so now A union D, suppose D hai A. So A union B kya hota hai? Number of elements in A plus B minus A intersection B. So number of elements in this A plus number of elements in this B union C minus number of elements in A intersection B union C. Right? So number of elements in A plus, now B union C, again use this formula. Number of elements in B plus number of elements in C minus number of elements in B intersection C. Minus. Now use here the law, intersection over distributive law, intersection over union. So number of elements in A intersection B, number of elements in A intersection B union number of elements in A intersection C हो जाएगा. So number of elements in A plus number of elements in B plus number of elements in C minus number of elements in B intersection C minus. अभी यहाँ पर union है, तो इसको सपोज मैं E मानता हूँ और इसको सपोज F मानता हूँ, E F, तो this plus this होगा, नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ए इंटरसेक्शन बी हो जाएगा प्लस नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ए इंटरसेक्शन सी होगा माइनस ई इंटरसेक्शन एफ होगा. तो ए बी ए सी सारा का इंटरसेक्शन, तो होगा नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ए इंटरसेक्शन बी इंटरसेक्शन सी हो जाएगा, राइट? सो इक्वल्स नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन ए प्लस नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन बी प्लस नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन सी माइनस नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन बी इंटरसेक्शन सी. This will be minus number of elements in A intersection B. This will be minus number of elements in A intersection C. And this will be plus number of elements in A intersection B intersection C. Okay. Now, number of elements in A, this A, plus number of elements in B, plus number of elements in C. Then write AB intersection. So this term first here, number of elements in A intersection B. BC, this term here, number of elements in B intersection C, then AC, this term here, minus number of elements in A intersection C, then this plus number of elements in A intersection B intersection C. So students, you remember this formula. This formula is very very important while solving the examples. Okay students, thank you. Okay students, now see an example. See an example.
क्वेश्चन नंबर वन, इफ एक्स एंड वाई आर टू सेट्स सच दैट नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन एक्स सेट्स आर 17, नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन वाई सेट आर 23 एंड नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन एक्स यूनियन वाई आर 38, देन फाइंड द नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन एक्स इंटरसेक्शन वाई। ओके, सो सॉल्यूशन, राइट द फॉर्मूला। वी नो दैट नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन एक्स यूनियन वाई इक्वल्स टू नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन एक्स प्लस नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन वाई माइनस नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन एक्स इंटरसेक्शन वाई। नाउ वी हैव टू फाइंड दिस वैल्यू। तो नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन एक्स यूनियन वाई आर गिवन, दैट इज 38, इक्वल नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन एक्स आर 17, नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन वाई आर 23 माइनस नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन एक्स इंटरसेक्शन वाई। ओके, सो दिस इज 38, ओके, एंड दिस इज 40 माइनस नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन एक्स इंटरसेक्शन वाई। सो ट्रांसफर दिस टर्म टू लेफ्ट हैंड साइड, देयरफॉर नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन एक्स इंटरसेक्शन वाई इक्वल टू 40 माइनस 38, देयरफॉर नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन एक्स इंटरसेक्शन वाई इक्वल टू 2। सो स्टूडेंट, दिस इज द आंसर। नाउ टेक अनदर एग्जांपल, क्वेश्चन नंबर टू, इफ एक्स एंड वाई आर टू सेट्स, इफ कैपिटल एक्स एंड कैपिटल वाई आर टू सेट्स आर टू सेट सच दैट एक्स यूनियन वाई हैज 18 एलिमेंट्स, नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन एक्स यूनियन वाई आर 18, कैपिटल एक्स हैज 8 एलिमेंट्स, कैपिटल एक्स हैज 8 एलिमेंट्स एंड वाई हैज 15 एलिमेंट्स, हाउ मेनी एलिमेंट्स डज एक्स इंटरसेक्शन वाई हैव। एक्स इंटरसेक्शन वाई में नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हैं ये आपको निकालना है। तो सॉल्यूशन, ओके, यूज द फॉर्मूला हियर। वी नो दैट नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन एक्स यूनियन वाई इक्वल्स टू नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन एक्स प्लस नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन वाई माइनस नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन एक्स इंटरसेक्शन वाई, वही हमको निकालना है। एक्स यूनियन वाई में कितने हैं देखो, 18 एलिमेंट, एक्स यूनियन वाई हैज 18 एलिमेंट, सो दिस 18 इक्वल टू नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन एक्स आर 8, देर आर 8 एलिमेंट्स, सो दिस इज 8, नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन वाई आर 15 माइनस नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन एक्स इंटरसेक्शन वाई, देयरफॉर नंबर ऑफ एलिमेंट, ट्रांसफर दिस टर्म टू लेफ्ट हैंड साइड, नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन एक्स इंटरसेक्शन वाई इक्वल्स टू दिस इज 23 एंड दिस माइनस 18, देयरफॉर नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन एक्स इंटरसेक्शन वाई इक्वल टू 5। सो दिस इज द आंसर।